Hello and welcome everyone. I've discussed the syllabus for class 12th for mathematics as well as applied mathematics, what CBSE has released today. And coming to the class 11th batch, I must discuss it. What should be the strategy? School exam mein kaise aap handle karoge? Syllabus completion kaise karna hai? Na matlab deleted topics kya? Halanki 11th class mein as such kuch khas mujhe related topics laga nahi. I think I strongly feel sari cheeze hi karni hai. 12th class mein kuch related topics hain, but 11th mein I think related topics naam ki koi cheez aap na rakho to acha hai. Theek hai, remove it from here. Tips and strategies, kis timeline mein hame kitna syllabus karna hai, paper ka pattern kaisa hone ja raha hai. See, if you are well aware, then you can plan it out in a better manner. Theek hai. So it is about creating awareness. It is about, you know, having better knowledge and the understanding of what is going to come, what CBSE has instructed. Although in class 11th, it is the choice of the teacher. Whatever he or she wants, they are, you know, they can do it. Although it has been instructed by the CBSE that you have to follow this. So mostly good schools and good teachers would follow that. But yes, for the 11th class, mein, teachers can do what they want to do. But haan, CBSE kya instruct karti hai, wo is video mein hum yahan pe seekhne ja rahe hain, theek hai? In case you are watching it at a later stage on YouTube, the recorded version, and if in case you need to ask anything else, you have to contact me through WhatsApp on this number, okay? 9319666162. Is number pe aap mere se WhatsApp pe connect kar sakte. Don't call, okay? Just connect on WhatsApp only. All right, let's see. Term 1 mein kya propose kiya gaya hai class 11th ke liye, right? Aur kin cheezon pe hume focus karna hai, aaiye hum yahan pe dekhte hain. So term 1 में आपके पास 40 marks का paper होने जा रहा है. This is proposed somewhere in November or December. ठीक है, this is proposed somewhere in November and December. ठीक है, यहाँ पे अभी मैं जो भी बातें करूँगा, I'll be taking the reference from NCERT. Although हम लोग RD Sharma book use करते हैं in our regular classes, but यहाँ पे syllabus deletion क्योंकि school की बात हो रही है, CBSE की बात हो रही है, तो हम लोग certainly NCERT जो हमारी bible है उसके reference में बात करेंगे, ठीक है? Sets and functions 11 marks का है, ठीक है? Algebra 13 marks का है, coordinate geometry 6 marks की है, calculus 4 marks की है, statistics and probability 6 marks की. Overall 40 marks का exam है आपका. MCQ based exam होगा, multiple choice questions होंगे, 90 minutes का paper होगा, ठीक है? और सिंगल करेक्ट ऑप्शंस होंगे, ठीक है? डिफिकल्टी लेवल बहुत ज़्यादा नहीं होगी, राइट? हम जिस लेवल पे चल रहे हैं इससे काफ़ी आसान रहेगा, आप हमेशा ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है? और हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि हम अपनी पढ़ाई को इस तरीके से करते हैं दैट वी डोंट ओनली एक्सेल इन कॉम्पिटिशन्स बट वी ऑल्सो मेक श्योर दैट वी गेट 100% मार्क्स इन बोर्ड्स एज वेल. स्कूल एग्जाम में भी 100% मार्क्स चाहिए होता है, ठीक है? तो इसीलिए यही पर्पस है कि यहाँ पे हम इसको डिस्कस कर रहे हैं. अगर आप सीबीएसई का सर्कुलर देखेंगे तो वहाँ क्लियरली लिखा हुआ है नो चैप्टर वाइज वेटेज, केयर टू बी टेकन केयर टू ऑल द चैप्टर्स, ठीक है? क्लास ट्वेल्थ में ऐसा नहीं है, क्लास ट्वेल्थ में 30% सिलेबस डिलीट हुआ है, ठीक है? देखो मैं यहाँ पे चैप्टर्स हाईलाइट कर रहा हूँ एज पर एनसीईआरटी, राइट? एज पर एनसीईआरटी ये चैप्टर्स मैंने यहाँ पे मैंशन किए हैं, आप चाहें तो इसको नोट कर सकते हैं. सेट्स एंड फंक्शंस में सिर्फ चैप्टर 1 और चैप्टर 2 आ रहा है, जबकि इसमें ट्रिगोनोमेट्री भी आती है, इस यूनिट में ट्रिगोनोमेट्री भी आती है, बट यूनिट ट्रिगोनोमेट्री इज इन टर्म 2. टर्म 1 में सिर्फ आपके पास कौन कौन से आ रहे हैं? सेट्स, रिलेशंस एंड फंक्शंस, चैप्टर 1 चैप्टर 2 फ्रॉम एनसीईआरटी, ठीक है? अलजेब्रा में आपके पास चैप्टर 5 एंड चैप्टर 9. व्हाट इज दिस? दिस इज कॉम्प्लेक्स नंबर्स, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस एंड सीक्वेंस एंड सीरीज. चैप्टर 9 आपके पास क्या है? सीक्वेंस एंड सीरीज है. लीनियर इनइक्वालिटी, ये सारी चीज़ें कहाँ पे शिफ्ट हो गई? टर्म 2 में शिफ्ट हो गई. कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेनी है, अभी सारी बातें करूँगा कि करके कब कौन सा सिलेबस करना है, कौन सा चैप्टर करना है, ये सारी बातें हम करेंगे, ठीक है? देन आपके पास कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में सिर्फ एक चैप्टर आ रहा है, चैप्टर 10, विच इज स्ट्रेट लाइन्स, ठीक है? सिर्फ स्ट्रेट लाइन्स दे रहे हैं, पूरा पूरा सर्कल कॉनिक स्ट्रिंग का जितना वाला पार्ट था वो सब कुछ क्या कर दिया, टर्म 2 में शिफ्ट कर दिया. ऑल राइट, कैलकुलस में आपके पास चैप्टर नंबर 13 में लिमिट्स हैं और डेरिवेटिव्स हैं, ठीक है? यहाँ आपसे सिर्फ लिमिट्स ही पूछे जाएंगे, डेरिवेटिव नहीं पूछे जा रहे, ओके? कैलकुलस का सिर्फ लिमिट वाला पार्ट आपके पास टर्म 1 में आ रहा है, डेरिवेटिव नहीं आ रहा है. स्टैटिस्टिक्स और प्रोबेबिलिटी जो आपका लास्ट यूनिट है, इसमें से सिर्फ एक आपका चैप्टर नंबर 15 आ रहा है, विच कॉम्प्राइजेज ओनली ऑफ स्टैटिस्टिक्स, ठीक है? स्टैटिस्टिक्स, इसमें मीन, वेरियंस, स्टैंडर्ड डेविएशन, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे सीखते हैं,
ठीक है। 10 मार्क्स आपका इंटरनल असेसमेंट का है बच्चों, राइट, जो भी आपके टीचर हैं वो आपका वाइवा ले रहे हैं, या अगर आपका कोई इंटरनल एग्जाम हो रहा है, एक आपको प्रोजेक्ट फाइल बनानी होती है, 10 मार्क्स आपको उस बात के मिलते हैं। 5 मार्क्स इंटरनल एग्जाम्स के होते हैं और 5 मार्क्स प्रोजेक्ट प्लस वाइवा के होते हैं, इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होता है। अगर तुमने स्कूल टीचर्स के साथ अपनी बढ़िया बना रखी है और तुम पढ़ने में ठीक ठाक भी हो तो वो 10 मार्क्स तो जनरली मिल ही जाते हैं। ओके, अब बात आती है टर्म टू में क्या है, और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मैं इन सब सिलेबस के बाद जो डिस्कस करूँगा वो ये कि डूज एंड डोंट्स क्या है, हम किन बातों को ध्यान रखेंगे, किस टाइमलाइन में उसको अचीव करना है, दैट इज व्हाट आई विल बी फोकसिंग ऑन दिस वीडियो। ठीक है, लेट्स सी। सो टर्म टू में आपके पास अगेन ये भी एक ही पेपर है, और ये अगर आप देखें तो ये भी 40 मार्क्स का है, यहाँ टाइम नहीं लिखा हुआ है, मैं आपको बता देता हूँ 120 मिनट्स का है। ठीक है, दिस इज 2 आवर। टेस्ट 1 इज प्रपोज टू बी ऑब्जेक्टिव एंड दिस इज प्रपोज टू बी सब्जेक्टिव। ठीक है, दिस शुड बी समवेयर इन द मंथ ऑफ मार्च, ये मार्च में आपका होना चाहिए। हालांकि स्कूल टू स्कूल वेरी करता है, कुछ स्कूल फेब के एंड में भी स्टार्ट कर देते हैं, बट ज्यादातर स्कूल्स मार्च में स्टार्ट करते हैं। इट हैज बीन प्रपोज्ड एज मार्च। ओके, सेट्स एंड फंक्शंस में कुछ टॉपिक रह गए हैं, जैसे आपको समझ में आ गया होगा कौन सा रह गया है, ट्रिगोनोमेट्री। लेट मी ब्रिंग द चैप्टर्स हियर। ठीक है, अगर आप इनको देखें तो चैप्टर नंबर 3 क्या है आपके पास, ट्रिगोनोमेट्री। ट्रिगोनोमेट्री टर्म 2 में आ रही है, आपने कर लिया है, बड़ी अच्छी बात है, राइट, आपने पूरी ट्रिगोनोमेट्री कर रखी है। चैप्टर नंबर 6 इनइक्वालिटीज, चैप्टर नंबर 7 परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, दिस पार्ट ऑफ अलजेब्रा वुड बी कमिंग इन टर्म 2। ओके, देन 11th ये तुम्हारा है कोनिक सेक्शन। व्हाट इज दिस, दिस इज कोनिक सेक्शन, इसमें सर्कल, पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला, ये सारी चीज़ें आपके पास आएंगी जो आपका टर्म 2 में आ रहा है। ठीक है, कोऑर्डिनेट का सिर्फ एक पार्ट उन्होंने वहाँ पे रखा, मतलब हर मोटे टॉपिक कौन से, यूनिट्स में, हर यूनिट का सर्टेन पोर्शन टर्म 1 में है, सर्टेन पोर्शन टर्म 2 में है। ठीक है, अगर आप फोर्थ यूनिट पे मूव करते हैं कैलकुलस पे, तो आप ये देखेंगे कि आपके पास अब उसी चैप्टर नंबर 13 से सिर्फ डेरिवेटिव्स वाला पार्ट आएगा, लिमिट्स पहले उन्होंने पूछ रखा है। ठीक है, बहुत बेसिक कैलकुलस है क्लास 11th में, बहुत मुश्किल नहीं है, इट इज ओनली लिमिट्स एंड डेरिवेटिव्स दैट वी आर गोइंग टू स्टडी, बट यस, दैट फॉर्म्स द फाउंडेशन ऑफ योर क्लास 12th, सो वी हैव टू स्टडी दैट प्रॉपरली। ओके, देन द लास्ट में आपके पास प्रोबेबिलिटी आती है, राइट, स्टैटिस्टिक्स आपको टर्म 1 में पूछ लिया गया, यहाँ सिर्फ प्रोबेबिलिटी पूछ जाएगी, चैप्टर नंबर 6 इज नथिंग बट प्रोबेबिलिटी। ओके, प्रोबेबिलिटी अभी तक जो तुमने पढ़ी है वो तुमने एक्सपेरिमेंटल पढ़ रखी है, बट यहाँ पे हम लोग एक्सिमेटिक प्रोबेबिलिटी पढ़ते हैं। ठीक है, मतलब उसके हमारे पास कुछ एक्सियम्स होते हैं, कुछ फॉर्मुलेज होते हैं जिसको कि हम अप्रोच करते हैं, राइट, एग्जॉस्टिव इवेंट क्या है, एक्सक्लूसिव इवेंट्स क्या हैं, राइट, प्रोबेबिलिटी की बेसिक डेफिनेशन, कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ प्रोबेबिलिटी, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे सीखेंगे। ओके, सो दिस इज व्हाट इज द सिलेबस, राइट, कब कौन सा सिलेबस किस एग्जाम में आएगा, सब्जेक्ट पैटर्न क्या होगा, क्या टाइमिंग होगी, जो CBSE ने इंस्ट्रक्ट किया है। स्कूल वाले अगर थोड़ा बहुत वैरी करते हैं तो आप कह सकते हो भैया CBSE के इंस्ट्रक्शन से आपको वैरी नहीं करना चाहिए। ठीक है, ओके, इसके आगे क्या है, डूज एंड डोंट्स। नाउ दिस इज माई यू नो काइंड ऑफ सजेशन दैट यू कैन थिंक ऑफ। देखो बच्चों, ऑलमोस्ट 50% सिलेबस हमारा समवेयर अराउंड नवंबर में चेक हो जाएगा, टर्म 1 हमारा नवंबर में हो जाना चाहिए 11th का, मैं ऐसा मानता हूँ। ठीक है, टर्म 2 आपका ऑलमोस्ट फेब एंड या मार्च स्टार्टिंग, ठीक है, फेब एंड और मार्च स्टार्टिंग में आपका टर्म 2 हो जाना चाहिए। ठीक है, सो हमें ये अभी से समझना है कि हम सिलेबस को किस तरीके से कर रहे हैं, क्या हम अभी से लेकर के टर्म 1 तक सिर्फ टर्म 1 का सिलेबस करते रहें, नॉट अ गुड आइडिया, सर्टनली नॉट अ गुड आइडिया, स्पेशली फॉर दो स्टूडेंट्स, मतलब किसी के लिए भी अच्छा आइडिया नहीं है, जो सिर्फ स्कूल पे फोकस कर रहे हैं उनके लिए भी अच्छा आइडिया नहीं है। मुझे लग रहा था कि नहीं, चलो ठीक है, मैं ये बोल दूँ कि जो कॉम्पिटिशन के लिए कर रहे हैं उनके लिए तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, किसी के लिए भी अच्छा आइडिया नहीं है, बिकॉज तुम अभी नवंबर तक आधा सिलेबस करोगे, राइट, तुम इधर 6-7 महीने में तुमने आधा सिलेबस किया, उधर 2-2.5 महीने में आधा सिलेबस करोगे, नॉट अ गुड आइडिया, नो, राइट। हमारा फोकस क्या होना चाहिए कि हम अक्टूबर तक, जब तक हमारी डेट शीट नहीं आती, स्कूल की डेट शीट आएगी मेरे ख्याल से कम 20 डेज का गैप तो आपको भी देंगे, 12th वालों को तो ज़्यादा गैप मिलना चाहिए, है ना, लेकिन आपको भी कम से कम 20 डेज का गैप तो देंगे, वो एग्जाम से कम 20 दिन पहले आपको डेट शीट जरूर से देंगे। ठीक है, तो आप ये ध्यान रखेंगे कि अक्टूबर में, राइट, अक्टूबर तक तुम्हें अपने पेज से चलना चाहिए, कैसे चलना चाहिए, अपने पेज से चलना चाहिए। अब पेज से चलने का मतलब क्या है, पेज से चलने का मतलब ये है, जैसे अभी तक हम लोगों ने सारा सिलेबस स्टार्टिंग से लेकर कर रखा है, ठीक है,
कुछ चैप्टर्स हमने एक्स्ट्रा कर लिए ट्रिगोनोमेट्री टर्म टू में, एनीवे हमने कर लिया तो अच्छी बात है ना, टर्म टू के टाइम पे हमें सिर्फ रिवाइज करना पड़ेगा, ठीक है। उसी तरीके से अभी जैसे हम लोग लीनियर इनइक्वालिटी कर रहे हैं, ये भी आपका टर्म टू का है, बट हम इसको अभी कर रहे हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से बाइनोमियल थ्योरम मुझे कहीं नहीं दिखा, बाइनोमियल थ्योरम शायद डिलीट कर दिया क्या, है ना, बाइनोमियल थ्योरम हैज बीन डिलीटेड फ्रॉम टर्म वन एज वेल एज टर्म टू, राइट। सो नो प्रॉब्लम, राइट, दैट इज ओके, अच्छा है, डिलीट हो गया तो ठीक है, लेकिन कॉम्पिटिशन के लिए तो वो भी आता है, तो हम तो करेंगे, बात समझ रहे हैं ना, हम तो ऑडिशन में फॉलो करते हैं और हम लोग तो उसको भी करेंगे, ठीक है। सो हमारा ये फोकस होगा कि हम अपना सिलेबस, राइट, जैसे हम आरडी शर्मा से कर रहे हैं बिना कुछ छोड़े हुए, ठीक है, टर्म वन का इंटायर सिलेबस प्लस जो एक्स्ट्रा है, जो मिसिंग जो जो चीज़ें टर्म टू में आ रही हैं, सब मिला करके क्लास इलेवेंथ का कम से कम 70-85% सिलेबस हम लोग अक्टूबर एंड तक कर देना चाहते हैं, ठीक है। अक्टूबर एंड तक हम कितना सिलेबस करना चाहते हैं, 70-85% सिलेबस, ताकि एग्जाम से 20 दिन पहले, बिकॉज देखो हम लोग कुछ इस तरीके से पढ़ते हैं कि स्कूल में भी अच्छे रैंक आए और कंपटीशन की तो हमारा अच्छी तैयारी होनी ही चाहिए, ठीक है। जैसे आपके सीनियर्स ने बढ़िया अचीव किया, मैं चाहूँगा कि आप भी अच्छा अचीव करें दोनों ही जगह पे, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम ये स्ट्रैटेजी बना के रखेंगे कि हम सिलेबस को कुछ स्पेस पे लेके चलेंगे, इतनी प्रैक्टिस करनी है, इतनी क्लासेस करनी है कि हम लोग इतनी डेडलाइंस को मीट कर सकें, राइट, जो हमारी डेडलाइन है, जो हमने टाइमलाइन बना रखा है, एग्जाम से पहले 20 दिन पहले हम लोग एमसीक्यू क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, राइट। एमसीक्यू देखो, एमसीक्यू का लेवल बहुत ज़्यादा वैरी होता है, एमसीक्यू लेवल तुम्हारा एनसीईआरटी लेवल से शुरू होता है, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर पे जाता है, एनडीए लेवल पे जाता है, आईआईटी मेन लेवल पे आता है, आईआईटी एडवांस लेवल पे आता है, बहुत सारे लेवल हैं बेटा। यू कैन नॉट कंपेयर एन एमसीक्यू फ्रॉम एनसीईआरटी टू एन आईआईटी एडवांस क्वेश्चन, ठीक है, बेसिक्स तो वही है बट थोड़ा हाई ऑर्डर थिंकिंग की जरूरत पड़ जाती है, ठीक है। तो उस 20 दिन में जो टर्म वन के पहले या टर्म टू के पहले जो हम इन्वेस्ट करेंगे, उसमें हम लोग ये ध्यान देंगे। अभी तो हम लोग हर लेवल के क्वेश्चंस करते हैं, राइट, हमारे एमसीक्यूज भी जो होते हैं वो आप देखते हैं, मोस्टली मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही देता हूं तुम्हें, एनडीए और आईटी के, राइट। तो लेकिन जब हम लोग स्कूल एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे, तो उस समय मैं अपना क्वेश्चन सेट चेंज करूंगा, आई विल टेक मोर एंड मोर क्वेश्चंस फ्रॉम एनसीईआरटी, राइट, रादर आई विल बी क्रिएटिंग सम क्वेश्चंस फ्रॉम एनसीईआरटी, बिकॉज अभी तक सीबीएसई के सैम्पल पेपर्स अगर आप देखें 12th क्लास के, 11th के, तो आई स्टिल नीड टू सी दैट, राइट। तो ज़्यादातर क्वेश्चंस जो एमसीक्यूज भी क्रिएट होते हैं वो एनसीईआरटी बेस्ड ही होते हैं, ठीक है, उन्हीं क्वेश्चंस को उसमें ऑप्शन में डाल देते हैं और थोड़ा ईजी ही रहता है, मतलब केस स्टडीज आते हैं 12th क्लास में, यहाँ पे भी आपको भी 11th में भी केस स्टडीज देंगे, ठीक है। तो हम अकॉर्डिंगली कुछ इस तरीके से लेके चलेंगे कि हम स्कूल लेवल को उस समय ज़्यादा फोकस करेंगे, ठीक है। हाँ, वो बात और है कि हमने एक अप्रोच डेवलप कर रखी है, एक तरीका सीख रखा है, जिसमें हम लोग ये नोटिस करते हैं कि एमसीक्यू क्वेश्चंस को करने का एक बड़ा शार्प और स्मार्ट तरीका होता है, जहां हम कई क्वेश्चंस को बिना सॉल्व किए हुए सही ऑप्शन पहचान लेते हैं, ठीक है। तो उस स्ट्रेटजी को भी जो हमने सीखी है उसको वहां भी यूज़ कर सकते हैं, राइट। वहां तो कोई मेथडोलॉजी चेक नहीं होगी ना, स्टेप मार्किंग नहीं होगी, if your option is correct, you get all the marks, okay. I'm putting the video on pause, let me know if you have any doubt. As we just discussed it out, right, if you look into the chapters it has been omitted by the CBSC for class 11th, that includes chapter number 4 from NCERT, PMI, principle of mathematical induction, chapter number 8, binomial theorem, chapter number 12, 3D geometry, theek hai, ye ऑमिट कर दिया गया है क्लास 11th के टर्म वन टर्म टू दोनों से, ठीक है। सो हम लोग करेंगे, इसमें कोई दो मत नहीं है कि हम इसको आरडी शर्मा से कंप्लीटली करेंगे, ठीक है। लेकिन हाँ, और बाइनोमियल तो काफी इंपॉर्टेंट है बेटा, बाइनोमियल तो काफी इंपॉर्टेंट है, इट मेक्स द फाउंडेशन ऑफ अ नंबर ऑफ चैप्टर्स, तो हम तो जरूर से करेंगे, ठीक है। लेकिन हाँ, आपके नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, स्कूल एग्जाम में ये चैप्टर्स आपके पास नहीं आएंगे, ओके। तो आई थिंक दैट इज एनफ, ऑलराइट।